बिल्ली को ये बच्ची सड़क पर रोती हुई मिलती है। बिल्ली उसे उठाकर अपने घर ले आती है और उसका ध्यान रखने लगती है। वह उसे खाना खिलाती है, नहलाती है और एक माँ की तरह प्यार करने लगती है। बिल्ली इस लड़की को पढ़ा लिखा कर एक अच्छा इंसान बनाना चाहती है। वह खाना चुरा कर लाती है और उसे खिलाती है। बिल्ली की मेहनत से वह लड़की सफल इंसान बन जाती है। अगर आपको इस बहादुर बिल्ली की कहानी पसंद आई हो, तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।